हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में देखेंगे कि हीरो होंडा प्लेजर में इंजन ऑयल कैसे चेंज करते हैं। इसके लिए सिर्फ आपको इतने ही टूल्स चाहिए। एक प्लायर, 17 mm का रिंग स्पैनर, एक 20W40 ग्रेड का इंजन ऑयल। आप कोई भी ब्रांड पसंद कर सकते हो, लेकिन मैंने सर्वो सिलेक्ट की है। और एक इंजन ऑयल का खाली डब्बा। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले प्लायर की हेल्प से ये ओपन कीजिए। प्लेजर, एक्टिवा, जुपिटर, मैस्ट्रो, डुएट सभी में, होंडा डियो सभी में एक टाइप का ही सिस्टम होता है। लिखा हुआ होता है 0.7 लीटर्स, मतलब 700 ml। 1 लीटर नहीं, सिर्फ 700 ml ही डालना है। और इंजन ऑयल यहाँ तक डालना है। ये है इसका ड्रेन बोल्ट। ये खुलने के बाद पुराना इंजन ऑयल यहाँ से निकालते हैं। इसको ज़्यादा नहीं खोलना है, सिर्फ थोड़ा ही खोलना है। सबसे पहले हम पुराना इंजन ऑयल निकाल देते हैं और ये 17 नंबर के रिंग स्पैनर से ये ऑयल ड्रेन बोल्ट खोलते हैं। पुराना इंजन ऑयल निकालते हैं सबसे पहले। देखो कैसा जल गया है, एकदम ब्लैक हो गया है। और इसमें इंजन के बहुत सारे मेटल पार्टिकल्स भी होते हैं। मैं रिकमेंड करता हूँ आप 2 या 2500 किलोमीटर पे इंजन ऑयल चेंज कर दीजिए। निकल चुका है, तो अभी इसको बोल्ट वापस लगा देते हैं। इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। और अभी पुराने इंजन ऑयल को साइड पे रखते हैं। अब इसमें नया इंजन ऑयल डालते हैं। ऑयल भरने के बाद एक बार डिपस्टिक चेक करते हैं इंजन ऑयल का लेवल। और इंजन ऑयल यहाँ तक भरा होना चाहिए, यहाँ तक डूबना चाहिए डिपस्टिक। यहाँ तक भर चुका है और इतना लेवल इनफ है। अब डीप स्टिक बंद कर लेते हैं और इसे प्लायर की हेल्प से टाइट कर लेते हैं। आज आपने सीखा घर पे इंजन ऑयल कितनी आसानी से चेंज कर सकते हैं। इंजन ऑयल चेंज करने के बाद सबसे पहले थोड़ी देर के लिए स्कूटी को आइडलिंग पे छोड़ दीजिए। ताकि इंजन ऑयल पूरे इंजन में सर्कुलेट हो सके। और याद रखिए, इंजन ऑयल बदलने के बाद तुरंत ही ज़्यादा एक्सीलेटर मत दीजिए। थोड़ी देर तक आइडलिंग
करने दीजिए।